हेलो गाइज, नमस्कार। तो गाइज हमारी चैनल पे आप जो नए तो हमारे चैनल शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो गाइज देखिए, आज का इस वीडियो में हीरो स्प्लेंडर प्लस के क्रैंक के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। तो गाइज देखिए, इसमें से साउंड आ रहा है, कौन सा है, क्रैंक का है या वेट का है। तो मैं गाड़ी स्टार्ट करके आपको सबसे पहले दिखाऊंगा। तो गाइज सुन लिया, ये साउंड उसका वेट का नहीं है, उस साउंड है उसका क्रैंक का। और उसके पूरा इंजन है वो आपको ओपन करना पड़ेगा। ओपन करने के बाद उसके क्रैंक और उसके बेरिंग चेंज करनी पड़ेगी। तो ऐसे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और हमारे चैनल शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।